आपके YouTube चैनल ऑटोमोबाइल्स ज्ञान थेरेपी में। दोस्तों हम आज आपके लिए लेकर आए हैं जावा ESG का पार्ट सेकंड, जिसमें हम इस बाइक का साउंड टेस्ट करने वाले हैं। हमने इसका पार्ट फर्स्ट बनाया था, उसके अंदर इसके जो यूनिक फीचर्स थे वो दिखाए थे। जिन दोस्तों ने वो वीडियो नहीं देखा पहले वो देखिए, और उसकी लिंक है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई है। सो पहले वो वीडियो देखिए। दोस्तों बाइक स्टार्ट हो चुकी है, आप देख पा रहे हैं इसमें, ये देखिए। फ्रेंड्स आई होप वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा हो। सो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।